आइए आज मैं आपको मैथिली शरण गुप्त जी की कविता, जिन्हें पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया, जिनका जन्म स्थान झांसी उत्तर प्रदेश में है, उनकी सबसे पावरफुल क्रिएशन नर हो ना निराश करो मन को, आज मैं यह कविता आपके सामने शेयर करने जा रहा हूँ। इस कविता का शीर्षक है नर हो ना निराश करो मन को। नर हो ना निराश करो मन को, नर हो ना निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो। यह जन्म हुआ किस अर्थ अहो, यह जन्म हुआ किस अर्थ अहो, समझो जिसमें यह व्यर्थ ना हो, समझो जिसमें यह व्यर्थ ना हो। कुछ तो उपयुक्त करो तन को, कुछ तो उपयुक्त करो तन को, नर हो ना निराश करो मन को, नर हो ना निराश करो मन को। समलो की संयोग न जाए चला, समलो की संयोग न जाए चला, कब व्यर्थ हुआ सब पाए भला, कब व्यर्थ हुआ सद पाए भला। समझो जग को ना निराश सपना, समझो जग को ना निराश सपना, पथ आप प्रशस्त करो अपना। अखिलेश्वर है अविलंबन को, अखिलेश्वर है अविलंबन को, नर हो ना निराश करो मन को, नर हो ना निराश करो मन को। जब प्राप्त तुम्हें सब तत्व यहाँ, जब प्राप्त तुम्हें सब तत्व यहाँ, फिर जा सकता वह सत्व कहाँ। तुम सतत्व सुधा रस पान करो, उठकर अमृत विधान करो। देव रूप रहो मन कानन को, देव रूप रहो मन कानन को, नर हो ना निराश करो मन को। निज गौरव नित ज्ञान रहे, हम भी कुछ हैं यह ध्यान रहे। सब जाए अभी पर मान नहीं, सब जाए अभी पर मान नहीं। मरणोत्तर गुंजित ज्ञान रहे, मरणोत्तर गुंजित ज्ञान रहे, हो न तजो निज साधन को, नर हो न निराश करो मन, नर हो न निराश करो मन। प्रभु ने तुमको सब दान किए, सब वांछित वस्तु विधान किए, तुम प्राप्त करो उनको न अहो, तुम प्राप्त करो उनको न अहो, फिर है यह किसका दोष कहो। समझो ना अलभ्य किस धन को, समझो ना किसी अलभ्य धन को, नर हो ना निराश करो मन। किस गौरव के तुम योग्य नहीं, कब कौन तुम्हें सुख भोगी नहीं। जन हो तुम भी जगदीश्वर के, जन हो तुम भी जगदीश्वर के, सब हैं अब जिसके अपने घर के, फिर दुर्लभ क्या उसके जन को, नर हो ना निराश करो मन को, नर हो ना निराश करो मन। करके विधिवाद न खेद करो, निज लक्ष्य निरंतर भेद करो, बनता बस अध्ययन ही विधि है, मिलती जिससे सुख की निधि है। समझो धिक निश्चय जीवन को, समझो धिक निश्चय जीवन को, नर हो ना निराश करो मन को, नर हो ना निराश करो मन को।